इतनी तेज बारिश हो, अगर स्कूल में से छुट्टी दे दी हो तो मैसेज देख लो। नहीं आया यार, भाई इन लोगों को छुट्टी तो दे ही नहीं चाहिए। न्यूज़ में भी आ गया इतनी तेज बारिश हो रही है। अब मैसेज आ गया होगा, एक बार चेक कर लो। नहीं यार, कल तो मेरी एग्जाम भी है, मुझे तो कुछ भी नहीं आता। मैसेज थोड़ा ही चेक कर दो। भगवान जी स्कूल में छुट्टी करा दो प्लीज प्लीज प्लीज। खास यार कल छुट्टी हो भगवान जी, कल छुट्टी है तो मेरे को वैसे भी कुछ नहीं आता यार। बस फिर से देख लेती हूँ आया कि नहीं मैसेज। नहीं आना। अरे फोन आ रहा है, अरे मेरी बेस्ट फ्रेंड का फोन है। हेलो हेलो। हाँ आज पता है स्कूल में छुट्टी है। क्या मैसेज आ गया? हाँ आ गया, देख तो देखती सही। हूँ, लेट मी चेक इट। स्कूल में छुट्टी है, स्कूल में छुट्टी। ये मेरी तो ख्वाहिशें पूरी हो गई। भगवान कल साइंस के एग्जाम थी, मुझे कुछ भी नहीं आता था।